News, बेल दाबा। नमस्कार आपण पाहतात सामान्य जनतेचा आवाज नांदेड सीएम न्यूज आज आपण नांदेड परिसरातील बंदा घाट या ठिकाणी आहोत आणि या ठिकाणी प्राकृतिक बहुद्देशीय सेवाभावी संस्था नांदेड महाराष्ट्र आयोजित या ठिकाणी श्री छट्ट महापर्व आयोजित किया होता हूँ सकाल पास भाविकांति गर्दी है चर्चा करता। क्या बोलने वाली। नमस्कार सभी लोगों को आज मैं छठ व्रत की हूँ ये चार दिन का विशेष व्रत है विशेषकर बिहार और उत्तर भारत के क्षेत्रों में मनाया जाता है इसका विशेष महत्व है क्योंकि सीता जी की थी और द्वापर युग में द्रौपदी माता भी की थी और ये बहुत ही भारत की भारत में भी ये सभी जगह प्रसिद्ध हो गया विदेशों में भी प्रसिद्ध हुआ है परंतु ये हमारे बिहार की लोक परंपरा को प्रदर्शित करता है ये पूरी आस्था का और लोक विश्वास का त्यौहार है और हम लोग सभी बहुत श्रद्धा और विश्वास के साथ इसका पालन करके चार दिन व्रत रख करके इसका आज के दिन उद्यापन कर रहे हैं इसके लिए सूर्य भगवान को भी प्रणाम छठी माता को प्रणाम और सभी छठ व्रतियों को प्रणाम और आने वाले सभी भक्तगण को शुभकामनाएं थैंक यू क्या वाले इसका ये ये चार दिन का बहुत कठिन व्रत है और पहला दिन पहला दिन नहाई खाई दूसरा दिन खरना और तीसरा दिन मतलब डूबते हुए सूर्य का अर्घ देते हैं और अगले दिन उगते हुए सूर्य का अर्घ देते हैं तो ये पर्व चार दिन का आज सम्पन्न हुआ है इसलिए छठी मैया को हम लोग प्रणाम कर रहे हैं ये सूर्य भगवान का व्रत है इनको सूर्य भगवान को सुबह में अर्घ दिया जाता है और शाम को संध्या माता को अर्घ दिया जाता है छठ व्रत ये बिहार से शुरू सु, हुआ है और अब तो पूरे बिहार पूरे मतलब विश्व में है और नांन में हम लोग चूँकि बहुत अच्छी तरह से मनाते हैं ये चार दिन का पर्व है पहले दिन से शुरू होता है नहाए खाए जो व्रती लोग रहती है वो नहा खा के व्रत का शुरुआत करती है और सेकेंड डे होता है जिस दिन खीर का प्रसाद बनता है और व्रत होता है खीर को खा के और व्रत शुरू करती स्टार्ट और तीसरे दिन तो बिल्कुल निराहार रह के और शाम को सूर्य भगवान को संध्या माता को जल देते हैं नदी में खड़े होके और चौथे दिन जो आज है सूर्य भगवान को प्रणाम करके जल दे के आज उद्यापन कर दिया जा जाता है और उनका प्रसाद खाया जाता है इसलिए आज समापन दिन बोलो छठी माता की या ठिकाणी आज सकाले पासन प्राकृतिक बहुद्देशी सेवा संस्था नांदेड़ महाराष्ट्र आयोजित या ठिकाणी श्री छठ महापर्व आयोजित किया होता या याठिका अपन चर्चा करता हो ठिकाण अध्यक्ष उपाध्यक्ष सचिव यह कार्यक्रम जो है अपन चर्चा करता अपने नमस्कार छठ महापर्व ये लोक आस्था का एक बहुत कठिन और प्रभावशाली वर्त है इसके जो घर के जो मेन महिला सदस्य है मेन जो मेन है मुख्य है। उन, उन, उनके उनो करते हैं और ये चार दिन चार दिन का पर्व है पहला दिन नहाए खाए दूसरे दिन खरना तीसरे दिन संध्या अर्घ चौथा दिन सुबह का अर्घ ऐसा चार दिन इसका चार दिन का त्यौहार है पर्व है और ये इसमें छत्रवर्ती जो है वो बहत्तर घंटे का उपास रखती है इसके बाद आखिरी में आज छोड़ते हैं हम लो लोग नांदेड़ में प्राकृतिक बहुद्देशीय सेवा भावी संस्था के द्वारा मैं उनका अध्यक्ष हूँ हम पिछले पंद्रह साल से लगभग नांदेड़ में छठ त्यौहार मनाते हैं बंदा घाट पे बहुत ही धूमधाम से अच्छी तरह मनाया जाता है माँ गोदावरी के तट पे इससे हम हमारे उत्तर भारतीय सब बहुत खुश है बहुत प्रसन्न है यहाँ पे जो आपने यहाँ श्री छठी महापर्व का कार्यक्रम आयोजित किया था तो ये वासियों का आपको कैसा प्रतिसाद रहा वासी का इतना अच्छा प्रसाद रहा चूँकि देखने लायक थी पानी में इतनी पानी थी फिर भी उत्साह के साथ ये पर्व मना रहे हैं और सभी लोगों का सहयोग मुझे प्राप्त हुआ क्या कहना चाहते हैं लोगों को लोगों को फिर अगले वर्ष आने के लिए इसी तरह से पे कार्यक्रम के उपाध्यक्ष थे यहाँ पे सचिव भी है है आप उनसे बात करनी नमस्कार सर सबसे तो पहले ये चैनल को धन्यवाद करना चाहता आपने चाहते इतना कठिन समय देकर और इतना जागरूकता फैला रहे हैं आप इसके लिए मैं आपका धन्यवाद करता हूँ दूसरी बात मैं ये प्रकृतिक सेवा संस्था का मैं सचिव हूँ मेरा नाम मनोज ठाकुर है और मैं हम लोग सब मिलकर ये छठ पत्रिका बोलो तो जितना भी हद संगठन है हमारे उधर उत्तर प्रदेश का जो भी प्रदेशी लोग हैं चाहे वो बंगाल का हो चाहे वो वो बिहार का हो चाहे उत्तर प्रदेश का हो चाहे बंगाल का हो चाहे झंझा झारखंड का हो वो तो सब मिलकर हम एक जगह एक जगह एकत्रित होके इस उत्सव का वो जो महापर्व है छठ का उसको हम उत्सव के तरीके से मना करते हैं और मनाना चाहता हूँ और सबको आह्वान करता हूँ कि हम लोगों को सहयोग करें और सब आदमी अच्छे होके सबको व्यवस्था पूर्वक व्यवस्थापूर्वक कर दे धन्यवाद या ठिकाणी धर्मभूषण एडवोकेट दिलीप ठाकुर देखिए है तक या ठिकाणी संचलन होता अतिशय चांग्या प्रकार संचलन के चर्चा करो याठिकाणी श्री छठी महापर्व कार्यक्रम आयोजित किया होता यह सन्दर्भ में का चल रहा है आमच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांनी हिंदीत माहिती दिली पण मराठी प्रेक्षकांना नेमकं हे काय होतं हे कळावं म्हणून मी मुद्दामून मराठीत देत आहे या ठिकाणी जे बिहार झारखंड पश्चिम बंगाल उत्तर प्रदेश छत्तीसगड या राज्यातील जे झारखंड या राज्यातील जे रहिवाशी आहेत ते त्या भागात मोठ्या प्रमाणात छठ पर्व जे तीन दिवस व्रत करून सूर्यदेवाची प्रार्थना करून ते व्रत सोडतात ते इथं या लोकांनी गेल्या पंधरा वर्षापासून नांदेडमध्ये ती परंपरा चालू केलेली आहे आणि मी पहिल्यांदाच या कार्यक्रमाला आलो पण मला अतिशय आनंद झाला की इतका मोठा कार्यक्रम नांदेडमध्ये होत असतो पण आमच्या नांदेडवासियांना माहीत नाही त्याच्यामुळं मी आपल्या नांदेडवासियांना विनंती करतो की हा कार्यक्रम का पाहण्यासाठी पुढच्या वर्षी आवर्जून तुम्ही या कारण हा कार्यक्रम का अतिशय दर्जेदार आहे महिला तीन दिवस आपलं पाणी न पिता काही न करता इथं हे करतात आज पाहिलं मी सकाळी चार वाजल्यापासून छट मातेची पूजा करण्यासाठी गंगेच्यामध्ये पाण्यात अक्षरशः उभ्या होत्या त्या आणि त्या जोपर्यंत सूर्यदेव निघत नाही तोपर्यंत त्या पाण्यातून बाहेर देखील आलेलं नाही इतकं कठीण व्रत मला वाटतं दुसऱ्या कोणत्याही या याच्यामध्ये नाही तरी आपल्या सर्वांना विनंती आहे की आपण पुढच्या वर्षी आवर्जून यावं या कार्यक्रमासाठी ज्यांनी मेहनत घेतली ते अध्यक्ष शिवशंकर प्रसादजी उपाध्यक्ष एस के जी आमचे सचिव मनोज ठाकूरजी व त्यांचे सर्व साथी यांनी खरोखरच अतिशय मेहनत घेतलेली होती काल रात्री परवा दिवशीपासून पाऊस सुरू झाला आणि पाणी वाढलं आणि यांचं सगळं स्टेज वगैरे सगळं पाण्याखाली गेलं होतं पण यांनी हार न मानता नवीन स्टेज तयार केलं नवीन व्यवस्था केली आणि अतिशय दर्जेदार कार्यक्रम झाले आहे त्याबद्दल या सर्वांचं मनापासून धन्यवाद सर्व उत्तर भारतीयांना मी छठ पर्वाच्या खूप खूप शुभेच्छा व्यक्त करतो खूप खूप धन्यवाद या ठिकाणी श्री छठ महापर्व सचिव मनोज ठाकूर त्यानंतर अध्यक्ष शिवशंकर प्रसाद तसेच उपाध्यक्ष एस के झा यांच्या वतीने हा कार्यक्रम अतिशय उत्साहात या ठिकाणी संपन्न झालेला आहे हा कार्यक्रम खरोखर नैन्य रम्य हा कार्यक्रम होता कोणालाही पहावा असा कार्यक्रम होता सकाळी चार वाजल्यापासून ते आता आठ वाजलेपर्यंत या ठिकाणी महिला उपस्थित होत्या या ठिकाणी बऱ्याच महिला या ठिकाणी चार वाजल्यापासून पाण्यात होत्या जी की या ठिकाणी सूर्यदेवाची पूजा करत होत्या या ठिकाणी श्री छठ महापर्व याची जी महापूजा होती ती याठिकाने या देव बापा ने के लिए है तो निमित्त यह देव बापा से चर्चा करता यठिका जी पूर्ण पूजा जाए यह का संगा ही जी छठ पूजा है ही लय दुर्लभ श्री सूर्यनारायण से पुत्र श्याम अन चौसठ योगनी मदली एक छठी मैया है तैंती पूजा दीपावली अगोदर भाऊबीजा नर ये चार दिवस चलनारी ही छठ पूजा रहते है ऐचामी चौबीस तास अड़तालीस घंटे भूखे रहते हैं लोग भूखे रहने के बाद उसके बाद डूबते हुए सूर्य को अर्घ दे करके प्रथम उसके बाद दूसरे दिन उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाता है इस छठ पूजा के अंदर अपने अपने केले दूध दही जी यथाशक्तियाँ तेचाना ही पूजा करता आणि लोक आपल्या लेकरा बाळासाठी विशेष कर करून ही पूजा करत आहेत वर्षाप्रमाणे ह्याही वर्षी छठ पूजा संपन्न झालेली आहे सगळ्या भाविकांना ही प्राकृतिक सेवा सेवाभावी संस्था छठ महापर्वतर्फे त्यांचं लय लय खूप आभार करण्यात आले आहे आपल्याला बी आपण बी येऊन इथं जे टेलिकास्ट केलं याच्यासाठी आपला भी आभार आहे या ठिकाणी अतिशय चांगल्या प्रकारे या ठिकाणी श्री छठ महापर्व कार्यक्रम या ठिकाणी सकाळी चार वाजल्यापासून ते आठ वाजेपर्यंत या ठिकाणी संपन्न झाला अतिशय उत्साहात या ठिकाणी नांदेडकरांनी प्रतिसाद दिला <स्था> नांदेडमधील हजारो महिलांनी या ठिकाणी सकाळी चार वाजल्यापासून या ठिकाणी येऊन पाण्यामध्ये थांबून या ठिकाणी सूर्यनारायणाची पूजा केली आहे त्यानिमित्त या हा घेतलेला वृत्तांत होता हा संपूर्ण वृत्तांत आपण सी एम ट्वेंटी फोर लाइव न्यूज या चैनल वो अपन सीधा प्रसारण पाला पूर्ण लाइव प्रसारण होता ही या को ही कार्यक्रम आम सी एम ट्वेंटी फोर लाइव न्यूज को अपन बह प्रसारित करो अपना जेवल कि हा कार्यक्रम अपन लाइव टाकावा कि बीम आम संपर्क साधा य कार्यक्रम बदल का कशा प्रकार कार्यक्रम होता एक कमेंट कमेंटी देखी संगाव अपन जर य चैनल नवीन आल तो यह चैनल लाइक करा सब्सक्राइब करा यी एम न्यूज सा संजय कुमार जी गायकवाड़ धन्यवाद